अरे बाबा ये क्या है? बोले तो ये बाहर से बहुत ज्यादा टेस्टी लग रहा है। वैसे तो मुझे लगता है खाने में भी टेस्टी होगा। अरे बाबा इसे तो खूब मजे से खाऊंगा। अरे बाप रे, मेरी चंपा फिर से आ गई मुझे परेशान करने। अरे बाबा मेरी चंपा, मुझे मेरा आइसक्रीम दे दो, नहीं तो अंजाम बहुत बुरा होगा। अरे वाह, ये कितना टेस्टी है। वैसे भी मुझे भूख लगी है, चलो ये खा लेती हूँ। अरे बाबा ये लड़की तो मेरा सारा आइसक्रीम खा जाएगी, इससे कुछ भी करके रोकना पड़ेगा। अरे चिंटू, मैं तुझे ये आइसक्रीम नहीं दूंगी। अरे बाबा ये लड़की मुझे आइसक्रीम नहीं देगी। चलो दोस्तों, अभी हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना।